कैसे करेंगे अनबॉक्सिंग इन हिंदी सेगमेंट में आपका स्वागत। अभी जो वो आपको दिखाते हैं ऑटो हब माइक्रो फाइबर व्हीकल वॉशिंग क्लॉथ। तो यहाँ पर जो ये हमें मिला है लगभग 348 या फिर ऐसा कह सकते हैं 350 रुपये का। फटाफट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आपको दिखाते हैं कि ये वाला जो प्रोडक्ट है वो कैसा है और आपको जो वो क्या क्या देखने को मिलेगा इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं ये कुछ काफ़ी अच्छी तरह की जो है इसकी पैकेजिंग है और इस तरफ जो आपको मिल जाता है इसका हैंडल। तो यहाँ से फटाफट करते हैं इसको ओपन हम आप सभी के सामने और इसका यूज़ भी करके दिखाएंगे आपको गाड़ी के ऊपर कैसा है ये दिखने में। क्या ये 350 रुपये में वर्थ है कि नहीं। देखने में तो लगता है कि 350 रुपये में तो ज़्यादा जो वो कुछ खास नहीं कह सकते हैं कि डिफेक्टिव है या फिर ऐसा कह सकते हैं कि कामयाब नहीं है। बिल्कुल अच्छा लगता है, काफ़ी नर्म है यहाँ से ये देखने में। ये वाली काफ़ी अच्छी स्टील की जो है यहाँ पर ग्रिप भी काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पर जो इसको इंस्टॉल करना काफ़ी आसान है। सीधा इसको यहाँ पर जो वो हमें लगा देना है। लीजिए बिल्कुल फिट हो चुका है और कुछ इस तरह की लेंथ वाला कुछ इतना लंबा जो वो ये दिखता है हमें। तो ये है लगभग 350 रुपये के अंदर मिलने वाला हमारा ये। और यहाँ से जो वो इसको हम लोग हटा भी सकते हैं अगर चाहें तो। काफ़ी दिक्कत पर आया है हल्का सा, लेकिन हम चाहें तो यहाँ से इसको हटा सकते हैं और निकाल सकते हैं इस प्लास्टिक बैग्स के अंदर। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा आप इसको निकालिए मत और इसको यूज़ कीजिए। गाड़ी में रखना चाहिए तो आप इसको यहाँ से ऐसे निकाल करके रख सकते हैं आसानी से। तो उम्मीद है आपको ये वाली अनबॉक्सिंग अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा लीजिएगा। साथ के साथ इस वीडियो को शेयर इसलिए कीजिए ताकि आप में से किसी एक विनर को हम दे सकें ये वाला प्रोडक्ट। अगर हम लोग यहाँ पर 1000 व्यूज़ पूरे करते हैं तो बिल्कुल शेयर कर दीजिए और बन जाइए विनर। सब्सक्राइब करना ना भूलें।